مزدور ہونا جرم نہیں, لیکن مزدور سا بچہ مزدور ہونا جرم, مزدور ہونا جرم نہیں, مزدور سا بچہ جو مزدور بنے تو وہ جرم. یہ والے اقتدار پہ جڑے بیٹھے ہیں, جڑے یہ پالیسیز مرتب کرتے ہیں, یہ انہوں واسطے ایک بلند آواز سے یہ دسنا چاہتا وا کہ جو بھی سی منسٹر کے بچے واسطے نے, جو پیسی انہوں واسطے بھی جڑے سکول کالج بچے اعلی سیٹاں تک پہنچاتے ہیں, مزدور کا بچہ کیوں ہے؟ اسی جانیں گے کہ جس طرح مزدور بلند بانگ مارتا زیادہ تمیز کرتا ہے, اپنی وہی چھاتی کھولنی ہے, اپنے وہ بچے کا فیوچر ہی کھولنی ہے. تو دوستو اسی گزارش کریں گے انتظامیہ کے خاص طور سے سینٹری ورکر لیبر تو لیبر ہوتی ہے, لیکن جو سینٹری ورکر ہوتا ہے وہ سب سے عظیم لیبر, سب سے گریٹ لیبر وہ ہے جو دوسروں کی گندگی اٹھاتا ہے, اپنی صفائی عام آدمی کر لیتا ہے لیکن دوسروں کی گندگی اٹھاتا ہے, انتہائی عظیم کام ہے. آج اس کو اجرت نہیں ملتی, اس کو ریفر نہیں کیا جاتا, بلکہ اس کی سیلری عید تہوار پر بھی نہیں دی جاتی. تو دوستو مزدور اظہار زندہ باد. یہ میں آخر ایک شیر والا اجازت چاہوں گا کہ عظمت انسان کے سنہرے خوابوں, عظمت انسان کے سنہرے خوابوں, میں کسی تاج کی سلطنت کا طلبگار نہیں, میرے افتار کا عنوان ارادہ تن تم ہو, میں تمہارا ہوں لٹیروں کا وفادار نہیں. ایک چوبی گھنٹے نکلنے کو اس بچے کی تفتیش ہو جاتی جو بچے پتا کی میں ہے. یہ حالت ہے ساری, اور اسی بات چل رہے ہیں گھر میں ہیں. وہ جی پہلو تفتیش ہوں گی بابا جی, بابا دیپ انصاری صاحب یہ ادھر کی کوشش کرن ڈے نے ان کو معاوضہ مل جائے. تو لکھا پتا کی ہے کہ جناب پچھے سے کام نہیں سی کرتا, باہروں کو تو آیا سی تو دیکھ کے مر گیا, اندازہ کرو. تو بابا لطیف ہے فال والے مالکا کے نال نشرت یا سی یا برالیوں نے سوترا اسی تھا یاری لڑتے رہیے جتھے مار پہ بھوک جائے چوی گھنٹے بھی نہ کٹن دے شرم کی گل ہے. یہ آ رہا ہے ہسٹری, یہ بہت سارے مزدور کی ہسٹری کہ مزدور تے باردار نے قبول کرنے لیے تیار نہیں ہوتے جدو مر جائے, جدو کی شہادت ہو جائے. اور یہ سانو سارے سوچنا پائے گا. بابا جی کہ میں سارے تنظیم مطلب کہ جڑے لیبر تنظیم دے جڑے سربراہ بیٹھے ہیں انہوں نے درخواست کرنا وا تو کوئی ایسا لائے عمل بناؤ کہ پہلے مزدور کی شہادت کی تفتیش ہوئے کہ وہ ہوا کی ہے. اور یہ راوت کا جڑا ہے یہ میرے ہاتھ سے نہیں لگتا, یہ پتا لگتا ہے جو آپ کے ساتھ لیبر لاز کی وائلیشنز آپ کے مالکان کر رہے ہیں, اور جن جو اشیاء بناتے ہیں اور جن برانڈز کے لیے بناتے ہیں بین الاقوامی سطح پر, ان سے ہم برانڈ سے ڈائریکٹ بات کریں, ان کو یہ بتائیں, آگاہی دیں کہ آپ کے ساتھ کیا کیا آپ کے مالکان وائلیشنز کر رہے ہیں. اور اس کے لیے ہمیں جو آپ سے مدد چاہیے وہ یہ ہے
कि जो आपके साथ कोई ज्यादती हो रही है लेबर लॉ आपके काम से रिलेटेड, कोई ओवर टाइम किसी भी चीज के बारे में, तो उसके बारे में आके हमारे जो नुमाइंदे हैं उनसे आप जरूर बात कीजिए, तभी जाके हमें इतना सबूत और इतना इकट्ठा मतलब मालूमात मिलेगी कि हम उन ब्रांच को इंटरनेशनल सतह पे मुतहरिक कर सके, उनको ये एहसास दिला सके कि वो आपके काम के तहत जो प्रॉफिट्स बनाते हैं उसमें आपका भी कितना अहम किरदार है। हमारे जो नुमाइंदे फैसलाबाद में हैं, जो इधर आपकी शिकायत कोई भी आपका मसला मसाइल है काम से रिलेटेड वो सुनने के लिए जो है अवेलेबल, उनमें परवीन लतीफ है जो उनका आपको सबको पता है, और असलम मेराज साहब है, इनके लीगल एड सेंटर्स हैं, आप उधर जाइए, उधर जाके अपनी शिकायत दर्ज करें, अपने कोई मसले मसाइल हैं उस पर बात करें, जितनी आप हमारी मदद कर सकेंगे हम आपकी मदद कर सकेंगे। तो हाथ गर्म करें। 2013 में पंजाब हुकूमत ने म्युनिसिपल कॉर्पोरेशन का शोभा सफाई वो प्राइवेट कंपनियों के सुपुर्द कर दिया, और प्राइवेट कंपनियों ने मुलाजमीन का इंतजार करना शुरू किया, प्राइवेट कंपनियों के करप्ट और बदनवान अफसरान ने करप्शन के तौर कार्ड कायम किए, लेकिन सेंट्री वर्कर के लिए कोई सहूलत ना दी। 15 साल से कोई भी सेंट्री वर्कर की तादाद नहीं बढ़ाई गई, जबकि फैसलाबाद शहर में 15 साल में लाखों की तादाद में आबादी में इजाफा हुआ है। अभी भी सेंट्री वर्कर से जबरी मशक्कत ली जा रही है, जब भी हफ्ता सफाई, जब महीना सफाई, जब वज़ीर आला पंजाब की तरफ से सफाई मुहिम का आगाज होता है तो हमारे वर्कर्स सुबह से लेकर शाम तक, और जब कोई वीआईपी शख्सियत फैसलाबाद शहर में आती है तो हमारे वर्कर सुबह 5 बजे से लेकर रात गए तक ड्यूटी अंजाम देते हैं, जिसका ना तो इनको ओवरटाइम दिया जाता है ना ही कोई मुआवजा दिया जाता है। आज भी हमारे मजदूर जो डेली वेजेस वर्कर हैं, उनको ना एक वर्कर का भी फैसलाबाद वेस्ट मैनेजमेंट कंपनी में किसी एक डेली वेजेस वर्कर का भी सोशल सिक्योरिटी कार्ड नहीं बनाया गया, ना ईओबीआई कार्ड बनाया गया है, जबकि हम बारहा मुतालबात कर रहे हैं, लेकिन कंपनी को वजूद में आए हुए 11 साल हो चुके हैं, अभी तक कोई भी सोशल सिक्योरिटी कार्ड नहीं बना। सेंट्री वर्कर वो मुलाजम है पहले स्केल का, जब वो भर्ती होता है तो उस वक्त भी उसको रिश्वत देनी पड़ती है। जी, हमारे साथ सीनियर जर्नलिस्ट नासर मट्टू साहब मौजूद है। नासर साहब, हमें ये बताइए कि जो गवर्नमेंट ने मजदूर के लिए उजरत मुकर्रर की थी, क्या उस पर इम्प्लीमेंट हो रहा है? इम्प्लीमेंट बिल्कुल नहीं हो रहा, बल्कि मजदूरों को मजीद 8 घंटे की बजाय 12 घंटे काम दिया जाता है, और 12 घंटे के 4 घंटे ओवर टाइम जो बनता है वही 4 घंटे तनख्वाह में मिला कर देते हैं, और ये सारा कुछ जो भी टेक्सटाइल मिले हैं या गारमेंट्स की फैक्ट्री हैं, कोई चंद मिल्स हैं जिनके वाजबात जो हैं वो अदा कर रहे हैं, वरना बहुत सारी मिलें और फैक्ट्रियाँ जो हैं मजदूरों का इख्तिताब कर रहे हैं। नसर, आप बताएंगे आज 1 मई है, 1 मई के हवाले से जो सबका मजदूर थे हमसे पहले उनकी कुर्बानियाँ जो क्या रंग लेंगे, और आज इनका क्या असर आज के मजदूर पे? हवाले से मजदूरों की कोई भी दादरसी नहीं हो रही, कोई भी मजदूरों की फैसिलिटी नहीं, मजदूरों के साथ जुल्म और ज्यादती हो रही है, मजदूरों के साथ कोई भी जरा हुकूमत ना साथ दे रही है, ना मिल के जिले लोग हैं मिल के मालिक हैं वो कुछ साथ दे रहे हैं, और ना ही जो आम भट्टा मजदूर हैं या मोची हैं या लूम के मजदूर हैं उनके साथ बहुत ही नासा साहब। आप सीनियर जर्नलिस्ट, आप समझते हैं कि जो लेबर लॉ है इसमें कोई तब्दीली की जाए? लेबर लॉ में बिल्कुल तब्दीली होनी चाहिए, और जिस तरह बिजली के बिल बढ़ रहे हैं, तेल का कीमत बढ़ रही है, और
बहुत सारे लोग जो हैं किराए के मकानों में रहते हैं और वो इतने तंग हैं कि खुदकुशियाँ करने पर मजबूर हैं, कोई उनका परेशाने हाल नहीं। मैं आपको ये याद दिला दूँ, ये जो यकम मई का दिन है इसमें मजदूरों से जो हाल हुआ है पिछले दो साल से, ना तो उन्हें तनख्वाहें दी जा रही हैं, जो उनकी बढ़ी हुई तनख्वाह थी वो भी नहीं मिल रही, और जो डेली वेजेस महकमों में मुलाजम थे वो भी इन्होंने निकाल दिए, जो PHA है, FDA है, कोई भी है अदारा। लेकिन हम ये रिक्वेस्ट करते हैं कि इस यकम मई के छुट्टी के तवसर से और ये मुलाजमों को बहाल किया जाए और मज़दूरों को उनके पसीना सूखने से पहले उनकी मजदूरी दी जाए। हम ये रिक्वेस्ट करते हैं तमाम इदारों से, तमाम सहाफ़त से। कल आज़ादी सहाफ़त का भी दिन है, हम चाहते हैं कि ये सहाफ़त वाले भी ये मज़दूरों की आवाज़ उठाएं कल, क्योंकि मज़दूर भी आज़ाद हों और मज़दूरों को भी उनका हक मिलना चाहिए। आगे भी होंगे, हमें इसको मुकसर करना चाहिए, लेकिन ये 76 साल जो एक गुठी सुलझने का नाम नहीं ले रही है, हुक्मरान जुल्म दर जुल्म कर रहे हैं, महंगाई बढ़ा रहे हैं, उसके नतीजे में मेहनत कशों की उजरत नहीं बढ़ रही है, सनतों के अंदर, फैक्ट्रियों के अंदर मेहनत कशों के तरह तरह के मसाइल रोज बरोज लाहौर है। अभी हमारे साथी ने कहा एक सनत में कितने ज्यादा तादाद में मजदूरों के जख्मी होने का और अमवात का, ऐसे में हमें तफसीलन सोचना होगा और हमें समझना होगा और एक बहुत बड़ी लड़ाई के लिए तैयारी करनी होगी। मेरे साथियों, हम जिस तरह मेहनत करते हैं 8 घंटे 9 घंटे मेहनत के बाद आधा घंटे रोज, हमारे तमाम मेहनत कशों को दुनिया के इंकलाबात, कम्युनिस्ट मैनिफेस्टो, तमाम लेफ्ट की जमातों के किताबों को, कम्युनिस्ट के जो चीन का इंकलाब है, रूस का इंकलाब है, वियतनाम का इंकलाब है, उस पे हर फैक्ट्री में सिग्नेटरी सर्कल करना चाहिए ताकि हम शौरी तौर पे समझ सके, हम बच सके, और जो हमारे ऊपर हुक्मरानी करते हैं हमारे मेहनत कशों के मेहनत के बल पर वो खड़े हैं, मेहनत के बल चोरी के मेहनत चोरी करते हैं जिसे सरपरस वैल्यू कहते हैं, उसको समझने के लिए हमें इल्मी तौर पर अपने आप को तैयार करना जरूरी है। हमें पेट बांध के उस सिकड़ी सर्कल की तरफ जाने की जरूरत है ताकि आज यह करें और कम से कम हफ्ते में 2 सिकड़ी सर्कल हो, कम से कम 1 सिकड़ी सर्कल हो, ये चीजें सीखे, समझ सके ये चीजें, और समझने के बाद मेहनत का सिर्फ फैक्ट्री तक महदूद ना हो, ये डर हो कुरानों को भगा के, इनको वतन से भगा के हम इस्लामाबाद के वालों पे कब्जा करें, ये मेहनत का हक है। यहाँ अक्सरियत, यहाँ 90% से ज्यादा मेहनत कश है, मजलूम अकवाम है, मेहनत कश तबकात है, और ये हुकूमत है उनको आपस में लड़ा के, मजहब के नाम पे लड़ा के, इन उनसे दूर रखे।